Hello everyone, welcome back to my channel. This is Seema Saini. I hope you all are good. So students, today we will start with the new topic of grammar series, that is narration. So let's start. So first of all, we'll understand what is narration. So when a speaker expresses his thoughts, feeling in words or sentences, okay, that is called narration. So narration has two parts, okay, direct speech and indirect speech. So let's understand what is direct speech and what is indirect speech. Speaker's actual words or direct words called direct speech. Okay, indirect speech, speaker's words stated by other person. Okay, let's take some example. He says Rohan is a good boy. Okay, Rohan is a good boy. It is in the inverted commas. Okay, this is direct speech. Okay, he says that Rohan is a good boy. This is without any inverted comma, okay? So this is indirect speech. So direct speech has two parts, okay? Reporting verb or reported speech. So let's understand what is reporting verb or what is reported speech, okay? He says Mohan is a good boy, okay? So he says before comma, okay? This is reporting verb, okay? Mohan is a good boy, okay? It is in the inverted commas. Okay, this is reported speech. Okay, so some rules to change direct speech into indirect speech. Okay, let's understand which are these rules and which are these changes. Okay, so let's understand with the help of this example, this sentence. Okay, he said to me, I am waiting for you. Okay, so in this first changes, change said to into told. ओके अगर आपके रिपोर्टिंग वर्ब में सेड टू आता है दैट विल चेंज इनटू टोल्ड ओके अगर रिपोर्टिंग वर्ब में सेज टू आता है दैट विल चेंज इनटू टेल्स ओके अगर से टू आता है दैट विल चेंज इनटू टेल ठीक है अगर विदाउट टू सेड से या सेज आता है ठीक है मीन्स टू के बिना ही से सेज और सेड है ठीक है सो देयर विल बी नो चेंज ओके चेंज तभी होगा जब सेड के साथ टू लगा होगा ठीक है सेज के साथ टू लगा होगा या फिर से के साथ टू लगा होगा ओके तो सेकंड चेंज दैट इज प्रोनाउन चेंज ओके प्रोनाउन चेंज कहाँ चेंज करना है रिपोर्टेड जो रिपोर्टेड स्पीच है वहां पे प्रोनाउन चेंज होगा ठीक है सो आई एम वेटिंग फॉर यू सो आई इज द प्रोनाउन हेयर सो हेयर वी विल चेंज हेयर वी विल डू चेंज ओके सो हाउ वी विल डू चेंज हेयर ओके वी विल अंडरस्टैंड नेक्स्ट So third change, the tense change in the reported speech. ठीक है reported speech के जो tense होता है उसमें change आता है ठीक है So these are the three main changes. First change, said to change into told. Okay, say to change into tells. Okay, say to change into tell. And second change, pronoun change. Okay, and third change, tense change. Okay, so some other changes. अगर आपके रिपोर्टेड स्पीच में ठीक है दिस आता है दैट विल चेंज इनटू दैट ओके इफ देयर इज दीज दैट विल चेंज इनटू दोज ओके हेयर इनटू देयर दैट इनटू टुडे इनटू दैट डे ओके टुनाइट इनटू दैट नाइट द नेक्स्ट डे द फॉलोइंग डे टुमोरो द नेक्स्ट डे लास्ट नाइट द प्रीवियस नाइट ओके यस्टरडे द प्रीवियस डे ओके अगो बिफोर सो फर्स्ट ऑफ ऑल There is need to understand what is first person, second person and third person. Okay. First person is, so I am talking with you. Okay. I am speaking here and I am speaker. Okay. And you are listening me. Okay. I am speaker. So I kya hai yahan pe? First person. Okay. You are listener. So you is the second person. Okay. And about whom we are talking about that is third person. Okay. So, I, we, this is first person, okay? You, okay? That is second person, okay? He, she, it, they, ya phir kisi ka name hoga, that is third person, okay? So, let's understand how to change pronoun, okay? So, first change, first person pronoun of reporting speech, okay? Change according to subject of reporting verb. ठीक है रिपोर्टिंग वर्ब के सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा ठीक है एंड सेकंड पर्सन ऑफ
अगर आपके रिपोर्टेड स्पीच में सेकंड पर्सन का प्रोनाउन है तो आप ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज करेंगे, ठीक है। एंड थर्ड पर्सन प्रोनाउन ऑफ द रिपोर्टिंग स्पीच, अगर आपके रिपोर्टेड स्पीच में थर्ड पर्सन प्रोनाउन होगा तो कोई चेंज नहीं होगा। सो लेट्स अंडरस्टैंड कैसे इसको यूज करना है। एग्जाम्पल, यू सेड आई एम डूइंग माई वर्क, ओके। सो हाउ विल वी चेंज इट? यू सेड आई एम डूइंग माई वर्क, ओके। सो इन्वर्टेड कॉमास को रिमूव करके डैट का यूज होगा, ठीक है। और प्रोनाउन चेंज कैसे होगा? फर्स्ट वी विल राइट यू सेड, देन वी विल रिमूव द इन्वर्टेड कॉमा एंड विल राइट देयर दैट, ओके। एंड आई इज द फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन, ओके। सो दैट विल चेंज अकॉर्डिंग द सब्जेक्ट ऑफ रिपोर्टिंग वर्ब, ओके। सो रिपोर्टिंग वर्ब इज यू सेड, ठीक है। सो यू इज द सब्जेक्ट ऑफ रिपोर्टिंग वर्ब, ओके। सो आई फर्स्ट पर्सन है, सो सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा। सो आई को रिप्लेस करेगा यू, ओके। देन वी विल राइट यू सेड दैट यू वर, ठीक है। इज ए मार्क होम, वॉज वर में चेंज करते हैं, ठीक है। सो वी विल राइट देयर वर, ओके। डूइंग, देन अगर यहाँ पे क्या था, यू रिप्लेस हुआ है, अगर प्रोनाउन यू है देन आगे ऑब्जेक्ट के पास क्या हो जाएगा, योर हो जाएगा, ठीक है। सो यू सेड दैट यू वर डूइंग योर वर्क, ओके। नेक्स्ट, राम सेड टू मी यू कैन नॉट डू इट, ओके। सो राम सेड टू मी, ओके, दिस इज रिपोर्टिंग वर्ब, ओके। सो रिपोर्टिंग वर्ब में राम क्या है, सब्जेक्ट है, ठीक है, और मी ऑब्जेक्ट है, ठीक है। और अगर आपका प्रोनाउन सेकेंड पर्सन का होता है, ठीक है, देन योर सेकेंड पर्सन प्रोनाउन विल चेंज अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्ट, ठीक है। सो रिपोर्टिंग वर्ब में ऑब्जेक्ट क्या है यहाँ पे, मी, ओके। सो आगे क्या है, सेकेंड पर्सन यू, ठीक है। रिपोर्टिंग स्पीच में, रिपोर्टेड स्पीच में यू क्या है यहाँ पे, प्रोनाउन है, सेकेंड पर्सन प्रोनाउन है, ठीक है। सो वी विल चेंज इन टू अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्ट, ठीक है। ऑब्जेक्ट क्या है यहाँ पे, मी, सो मी विल चेंज इन टू आई, ओके। सो लेट्स स्टार्ट हाउ टू मेक इट। राम सेट टू चेंज हो जाएगा टोल्ड में, दिस इज फर्स्ट चेंज, ओके। सो राम टोल्ड, ठीक है, सेट टू टोल्ड में चेंज हो जाएगा, राम टोल्ड, ठीक है, मी, ओके, राम टोल्ड मी। देन इन्वर्टेड कॉमास को रिमूव करके हम लगाएंगे यहाँ पे दैट, ओके। अब यू क्या है यहाँ पे, सेकेंड पर्सन प्रोनाउन, ओके, दैट विल चेंज अकॉर्डिंग द सब्जेक्ट ऑफ रिपोर्टिंग वर्ब, ओके। सो रिपोर्टिंग वर्ब ऑब्जेक्ट क्या है यहाँ पे, ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज होगा सेकेंड पर्सन प्रोनाउन, ठीक है। तो सेकेंड पर्सन प्रोनाउन इज यू हेयर, ओके, एंड इट विल बी चेंज अकॉर्डिंग द ऑब्जेक्ट, एंड ऑब्जेक्ट इज मी हेयर, ओके। राम सब्जेक्ट एंड मी क्या है यहाँ पे, ऑब्जेक्ट है, ठीक है। सो मी के अकॉर्डिंग चेंज होगा, और मी किस में चेंज हो जाएगा, आई में, ठीक है। तो वी विल राइट राम टोल्ड मी दैट, ठीक है, देन यू को रिप्लेस करेगा आई, ठीक है, क्योंकि मी चेंज हो जाएगा आई में, आई, सो कैन चेंज हो जाता है कुड में, ठीक है, आई कुड नॉट डू इट, ओके। सो नाउ वी विल अंडरस्टैंड हाउ टू चेंज वर्ब, ओके। थर्ड चेंज इज वर्ब चेंज, ओके। सो टुडे वी विल अंडरस्टैंड दोज वर्ब्स, आज हम वही अंडरस्टैंड करेंगे जहाँ पे वर्ब चेंज नहीं होता है, ठीक है। सो टुडे वी विल अंडरस्टैंड जहाँ पे वर्ब चेंज नहीं होता है, ठीक है। सो रूल्स ऑफ वर्ब चेंज, रूल वन, इफ रिपोर्टिंग वर्ब इज इन प्रेजेंट और फ्यूचर टेंस, ओके, सो देयर विल बी नो चेंज इन द टेंस ऑफ रिपोर्टेड स्पीच, ओके। अगर आपका रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट या फिर फ्यूचर टेंस में होता है, ठीक है, तो रिपोर्टेड स्पीच में कोई भी चेंज नहीं होगा, ओके, रिमेंबर इट, ओके। एग्जाम्पल, अमन सेज, ठीक है, दिस इज रिपोर्टिंग वर्ब, ओके। सो दिस रिपोर्टिंग वर्ब इज इन प्रेजेंट टेंस, अमन सेज, ठीक है, दिस इज इन प्रेजेंट, सो आगे चेंज नहीं होगा। अगर आपका रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में है तो आगे टेंस चेंज नहीं होगा, ठीक है, वर्ब चेंज नहीं होगा। वी विल राइट इट अमन सेज, देन रिमूव इन्वर्टेड कॉमास, देन वी विल यूज दैट, ओके। नेम नेम ही रहेगा, अमित, ठीक है, इज अ गुड सिंगर, ओके। इसमें हमारे को अगर आपका रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट और फ्यूचर में होता है, ठीक है, तो प्रोनाउन चेंज तो होगा, ठीक है, टेंस चेंज नहीं होगा, ठीक है। नेक्स्ट, रीना विल से आई एम नॉट गोइंग, ठीक है, सो रीना विल से इज रिपोर्टिंग वर्ब, ओके,
I am not going, this is reported speech. Okay, so Reena will say क्या है यहाँ पे फ्यूचर टेंस. ओके, सो अगर आपका रिपोर्टिंग स्पीच, रिपोर्टिंग वर्ब अगर आपका प्रेजेंट और फ्यूचर में होता है तो आगे टेंस चेंज नहीं होगा, ठीक है, लेकिन प्रोनाउन चेंज होगा. ठीक है, सो रीना विल से दिस इज इन फ्यूचर टेंस. ओके, सो वी विल राइट रीना विल से, देन रिमूव इन्वर्टेड कॉमास एंड वी विल एड अ दैट. ओके, एंड आफ्टर दैट इन रिपोर्टिंग स्पीच देर इज प्रोनाउन आई. ओके, सो इफ I is the first person pronoun. Okay, if your pronoun is first person pronoun, that will change according the subject. Okay, so a subject is Reena here. Okay, so Reena is a girl, then we will use she on the place of I. Okay, so Reena will say that I ko replace karega she. Okay, she aur she ke saath kya lagega is. ऊपर आई लगाए एम लगाए बिकॉज आई के साथ एम का यूज होता है. ठीक है, सी के साथ इज का यूज होगा. ठीक है, शी इज नॉट गोइंग. ओके, इफ रिपोर्टेड स्पीच इज इन यूनिवर्सल ट्रूथ, यूनिवर्सल ट्रूथ मीन्स लाइक सन राइजेज इन द ईस्ट. ओके, दैट इज यूनिवर्सल ट्रूथ. ओके, हैबिट, ठीक है, जो आपकी हैबिट होती है, जैसे कि आई गेट अप अर्ली इन द मॉर्निंग, ठीक है, दैट इज हैबिट. या फिर फैक्ट होता है, या फिर हिस्टोरिकल ट्रूथ है, ठीक है, या फिर साइंटिफिक कुछ है, ठीक है, रिपोर्टिंग स्पीच में. सो देयर विल बी नो चेंज इन द वर्ब ऑफ रिपोर्टेड स्पीच इवन इफ द रिपोर्टिंग वर्ब इज इन द पास्ट टेंस. ठीक है, अगर आपका रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में होता है तब चेंज हो जाता है टेंस. ठीक है, बट आज वो हम नहीं कर रहे. ठीक है, हम क्या कर रहे हैं, अगर आपका रिपोर्टिंग वर्ब प्रेजेंट में या फ्यूचर में होता है तो आगे टेंस का चेंज नहीं होता है. ठीक है, प्रोनाउन चेंज करना पर टेंस का चेंज नहीं होता है. ठीक है, अगर आपका रिपोर्टिंग स्पीच ट्रूथ, यूनिवर्सल ट्रूथ, ठीक है, हैबिट, फैक्ट, हिस्टोरिकल ट्रूथ और साइंटिफिक, इन सारी चीज़ों पे होता है, ठीक है, तो वहाँ पे क्या हो जाता है, टेंस चेंज होता है. ठीक है, एग्जाम्पल द टीचर सेड गॉड इज ग्रेट, दिस इज यूनिवर्सल ट्रूथ. ओके, सो देयर विल बी नो चेंज इन द रिपोर्टेड वर्ब, रिपोर्टेड स्पीच में यहाँ पे कोई चेंज नहीं होगा. ठीक है, सो वी विल राइट इट लाइक दैट, द टीचर सेड. ओके, सेम बिल्कुल वैसे ही होगा, द टीचर सेड, देन इन्वर्टेड कॉमा को रिमूव करके हम ऐड करेंगे दैट. ओके, देन वी विल राइट एज इट इज गॉड इज ग्रेट. ओके, सो यहाँ पे हमने सिर्फ क्या चेंज किया, सिर्फ दैट का ऐड किया. ठीक है, इन्वर्टेड कॉमास को रिमूव करके हमने दैट को ऐड किया और बाकी बिल्कुल सेम एज इट इज लिख दिया. ठीक है, नेक्स्ट He said, I take exercise daily. Okay, he said, then remove the inverted commas, okay, and then add that. Okay, I take exercise daily, this is habit. Okay, agar habit hogi, to aage tense change nahi hoga. Okay, so we will write it like that. He said that, okay, he take exercise daily, okay. सो आई चेंज हो जाएगा किसमें, आई क्या है फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन है. ठीक है, सो इफ इट इज फर्स्ट पर्सन प्रोनाउन, ठीक है, दैट विल चेंज अकॉर्डिंग द सब्जेक्ट. सो सब्जेक्ट क्या है यहाँ पे, ही है. ठीक है, सो आई को रिप्लेस करेगा ही, देन वी विल राइट ही सेड दैट ही टेक एक्सरसाइज डेली. ओके, द टीचर सेड एयर हैज वेट. ओके, सो एयर हैज वेट, दिस इज साइंटिफिक. ओके, तो यहाँ पे भी टेंस चेंज नहीं होगा. अगर आपका यूनिवर्सल ट्रूथ है, साइंटिफिक है, हिस्टोरिकल है या फैक्ट है, तो या फिर हैबिट है, तो चेंज नहीं होगा टेंस में. ओके, चाहे आपका रिपोर्टिंग वर्ब पास्ट में ही क्यों ना हो. ठीक है, सो द टीचर सेड दैट. ओके, वी विल राइट दैट. ओके, देन एयर हैज वेट. ओके, हम सिर्फ क्या करेंगे, इन्वर्टेड कॉमास को रिमूव करेंगे और उसके बाद दैट का यूज करेंगे और उसको एज इट इज ही रहने देंगे. ठीक है, द टीचर सेड दैट एयर हैज वेट. ओके, नेक्स्ट ही सेड टू मी टू एंड टू मेक फोर. ठीक है, दिस इज फैक्ट. ओके, सो सेड टू चेंज हो जाएगा टोल्ड में. ठीक है, दिस इज फर्स्ट चेंज. ओके, सेड टू किस में चेंज हो जाएगा, टोल्ड में. ऊपर वाले में हमने चेंज नहीं किया था क्योंकि सेड के साथ टू नहीं लगा था. ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, सेड के साथ टू भी है तो हम सेड टू को टोल्ड में चेंज कर देंगे. ठीक है, सो वी विल राइट ही टोल्ड मी, ठीक है, दैट टू एंड टू मेक फोर. सो हियर there is no change in the verb. Okay, so remember, if reporting speech is in present or future, there will be no change in the tense, in the reported verb, reported speech mein
टेंस में कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। अगर आपकी रिपोर्टिंग वर्ब में कोई फैक्ट है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, हैबिट है, हिस्टोरिकल फैक्ट या फिर साइंटिफिक है, तो भी टेंस में चेंज नहीं होगा। ओके, आई होप यू ऑल अंडरस्टूड। सो क्लास, दैट्स ऑल फॉर टुडे। सी यू सून इन माई नेक्स्ट वीडियो। टिल देन बाय, टेक केयर।